और वैसे भी आज मुझे बहुत इंपॉर्टेंट बात पता चली। रोमांस सिर्फ तभी बेहतर होता है जब दो लोग एक दूसरे को अच्छी तरह से फील करते हैं। और मुझे तो तुम्हारा नाम भी नहीं पता, तो किस करना तो बहुत दूर की बात है। अच्छा तो सुनो, अगर तुमने डेविल को मारा डैन जी, तो मैं तुम्हारे होठों पर किस अकेले जाना खतरनाक है, क्या कर रहा है? इतनी पंजाबी नहीं फसनी तेरे तो एक कुड़ी ये पटाकी नहीं फसनी किसे तो तेरी अखियां शराबी ऐसी बखरी जवानी तू जाने मन आज जाने